Cheers. Cheers. Oh, wow. Oh, oh. Mm. Ooh, ooh, ooh. Mm. Ooh. Oh. Oh. Mm. Ah. Ooh, ooh, ooh. Ah. Mm. Oh. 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 Ah. तो गाइस कैसा रहा आज का वीडियो। भाई भाई ने धमाल मचा दी। मटन कहा गया खत्म, इधर हड्डियों का ढेर लग गया। भाई जबरदस्त मजा आ गया, एकदम लाजवाब। थोड़ा राइस और रोटी लेके ग्रेवी के साथ खत्म कर देते भाई। मजा आया, पेट नहीं भरा लेकिन मन भर गया मटन खा के। पेट नहीं भरा, पेट भरना चाहिए अब। मटन तो ढेर सारा खा गया भाई, बीच में से चला गया लेकिन मैं टूट पड़ा, टटा रहा, मजा आया। यही था भाई आज का धमाकेदार वीडियो। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, और अपने पेज पे नए हो तो फॉलो करना मत भूलना, क्योंकि भाई इसी बेहतरीन बेहतरीन और नए नए वीडियो आपके लिए बनाते रहेंगे। मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कांदा, बाय बाय, टेक केयर।